नमस्कार, आप देख रहे हैं जीपीएस उदय भारत न्यूज और मैं हूं आपके साथ मानवी ठाकुर। शुरुआत करते हैं आज की खास खबरों से। भिंड जिला चिकित्सालय में हुई बड़ी चूक। यहां प्रसूता महिला को खांसी की शीशी में पिलाया सरसों का तेल। जी हां, हम बात कर रहे हैं मध्य प्रदेश के जिला भिंड चिकित्सालय की, जहां 2 दिन पूर्व गढ़ा चाचर की रहने ईशा पत्नी अनिल के सीजर से बच्चा हुआ था। बीते 2 रोज पहले प्रसूता को खांसी आई। इस पर प्रसूता के परिजनों ने ड्यूटी नर्स को जानकारी दी। ड्यूटी पर तैनात नर्स एक खांसी का सिरप पिलाने के लिए दी। जब प्रसूता ने दवा को पिया तो उस शीशी में सरसों का तेल भरा हुआ था। इस बात की जानकारी महिला ने अपने पति को दी। ये मामला प्राथमिक तौर पर दबाया गया, परंतु सिविल सर्जन तक जानकारी पहुंची। सिविल सर्जन डॉक्टर अनिल गोयल ने पूरे मामले को गंभीरता और लापरवाही बरतने वाले स्टाफ नर्स के खिलाफ एक्शन लेते हुए ड्यूटी चार्ट से हटाया। हालांकि अब इस बात को लेकर पूरा संशय बना हुआ है कि इस सिरप की दवा में सरसों का तेल कहां से आया था। इस गंभीर मामले को अस्पताल प्रशासन हल्के में मान रहा है। कल्याण। अच्छा, यहाँ आपके कौन है पेशेंट? जी ईशा अनिल। कौन है आपके? को लगता है? हमारे दमाद लगते हैं। अच्छा, क्या मामला है? मामला क्या है? अरे इनका ऑपरेशन हुआ था बच्चे का, तो इनको खांसी आ रही थी। मैडम से बोला मैंने कि मैडम ये खांसी आ रही है, टाकर में दिक्कत आ गई। उन्होंने कही सिरप ले आओ खांसी की। मैंने मम्मी को पहुंचा दिया। उन्होंने कही सिरप ले आओ, उसमें बताइए चचा वार्ड में ले आओ। उनको पहुंचाया तो उन्होंने कही कि ले उनको सिरप दे दो, खांसी की 2 ढक्कन सुबह 2 ढक्कन शाम को पिलाना। मैंने 1 ढक्कन पिलाई तो उसमें सरसों का तेल निकला। कब दिया था? अभी सुबह लेके शाम के आए थे, लेकिन उनकी खांसी रुक गई थी। तो खांसी सुबह आई थी, मैंने इनको ढक्कन 1 पिलाया। सिरप खांसी की नहीं है, इसमें सरसों का तेल है। तो मैंने कि दिखाता हूँ मैडम को दिखाया। मैडम कहा मेरे यहाँ ये आती नहीं जाती नहीं है, आपकी किसी की हुई। मैंने मेरे यहाँ क्यों? मैंने आपसे बोला था खांसी की सिरप चाहिए, आपने उठा के ले दे दिया। फिर उसके बाद क्या हुआ पेशेंट को? उसके बाद कुछ नहीं, 1 ढक्कन पिलाया। उन्होंने कही धोखे में हुआ या हुआ ये वो, तो मैंने देख के तो पिला नहीं है मेरे को। तो उसमें क्या निकला अंदर? सरसों का तेल है इसमें। सरसों का तेल? हाँ। तो आपने इसकी शिकायत करी किसी? नहीं, मैडम से मैंने बोला क्या धोखे में हो गया होगा। मैंने धोखे में ऐसा कुछ भी दे सकते हो आप, हम तो पढ़े लिखे नहीं। मैंने 1 ढक्कन पिलाया। क्या नाम है तुम्हारा? मेरा अनिल है, वो मेरी वाइफ है। अच्छा, क्या नाम है वाइफ का? ईशा। कहाँ के निवासी हो? गढ़ा चाचर। उम्र कितनी उनकी? 20 साल। पहला बच्चा है? हाँ। क्या हुआ है? ऑपरेशन हुआ था बच्चा, लेकिन कांच में रख दिया था। अच्छा। उसकी धड़कन दिल में छेद है। अच्छा। हाँ। और ये कौन है तुम्हारी? जी सास है। क्या नाम है इनका? बबीता। बबीता। और इनके हस्बैंड का नाम? कल्याण सिंह। कहाँ के निवासी? ये भिंड के रहते हैं। कौन से मोहल्ला? भवानीपुरा। भवानीपुरा। के पास। अच्छा। तो थाना कौन सा लगता है आपको? खूब था। अच्छा, आज की खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए जीपीएस उदय भारत न्यूज।